ଆଜି ଆମେ ଷଷ୍ଠ ଶ୍ରେଣୀ ଗଣିତ ବହିର ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ବିଷୟର 8.6 ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ମଧ୍ୟରେ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟାର ବିଭିନ୍ନ ନିୟମ ସବୁ ଅଛି ସେହି ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। ପ୍ରଥମ ନିୟମଟି ହେଉଛି ସମୃତି ନିୟମ। ତାହେଲେ ସମୃତି ନିୟମ କହିଲେ କାହାକୁ ବୁଝିବା ନା ଦୁଇଟି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ ଯଦି ସେହି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ହୋଇଥାଏ ତାହାକୁ ଆମେ ସମୃତି ନିୟମ ବୋଲି କହିବା। ଆମେ ଯେଉଁ ଯୋଗ କାର୍ଯ୍ୟଗୁଡ଼ିକୁ ସମ୍ପାଦନ କରୁଛୁ ସେଥିରୁ ଦେଖିଲୁ ଯେ ଦୁଇଟି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ ମଧ୍ୟ ଏକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା। ତେଣୁ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସମୃତି ନିୟମ ପାଳନ କରେ। ତେଣୁ ଉଦାହରଣ ହିସାବରେ ଆମେ ଦେଖିନେବା ଦୁଇଟି ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଦୁଇଟି ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାକୁ ଆମେ ଯୋଗ କରିବା। ଦେଖିବା ସଂଖ୍ୟାଟିର ଯୋଗଫଳ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ଆସୁଛି ନା ନୁହେଁ। ତ ଗୋଟିଏ ଋଣାତ୍ମକ ହେଲା -3 ମିଶାଣ -4। ତ ଆମେ ଏହା ପୂର୍ବରୁ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ଅର୍ଥାତ୍ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗ କିପରି କରାଯାଏ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି। ଦେଖ ଏଇଠି ଚିହ୍ନ ଦୁଇଟି କ'ଣ ଅଛି ଋଣାତ୍ମକ ଅଛି ଅର୍ଥାତ୍ ଦୁଇଟି ଚିହ୍ନ ସମାନ ଅଛି। ତାହେଲେ ସମାନ ଚିହ୍ନ ଥିବା ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ କ'ଣ ହେବ ନା ଚିହ୍ନଟି ସେଇଭଳି ରହିବ ଏବଂ ସଂଖ୍ୟା ଦୁଇଟି ଯୋଗ ହୋଇଯିବ। ତାହେଲେ -3 -4 3-4 ଯୋଗଫଳ କେତେ 7। ଚିହ୍ନ କ'ଣ ଅଛି ମାଇନସ୍ ଅଛି ତେଣୁ -7। ଆଉ ଏଇଟା ହେଲା ଦୁଇଟି ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ତାର ଯୋଗଫଳ କ'ଣ ହେଲା ଗୋଟେ ଋଣାତ୍ମକ ହେଲା। ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାଟି କ'ଣ ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ତେଣୁ ଦୁଇଟି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ଏହା ସମୃତି ନିୟମ ପାଳନ କଲା। ସେହିପରି ଭାବରେ ଆମେ ଗୋଟିଏ ଧନାତ୍ମକ ଗୋଟିଏ ଋଣାତ୍ମକ ନେବା 3 ହେଉଛି ଧନାତ୍ମକ -4 ହେଉଛି ଋଣାତ୍ମକ। ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଅସମାନ ଚିହ୍ନ ଥିଲେ ଯଦି ସଂଖ୍ୟା ଦୁଇଟି ଅସମାନ ଚିହ୍ନ ଥାଏ ତାର ଯୋଗଫଳ ଆମେ କିପରି କରିବା ନା ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟାର ସାନ ସଂଖ୍ୟାକୁ ବିୟୋଗ କରିଦେବା। ଏଠି ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟା କିଏ 4। 4-3 ବିୟୋଗ କଲେ କେତେ ହେବ 1। ଆଉ ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟାର ଯେଉଁ ଚିହ୍ନ ସେଇ ଚିହ୍ନ ରହିବ ଅର୍ଥାତ୍ ମାଇନସ୍ ଚିହ୍ନ ରହିବ। ସେହିପରି ଭାବରେ ଏଇଟା କ'ଣ ହେଲା ନା 3 ଆଉ 4 -4କୁ ଯଦି ଆମେ ଯୋଗ କଲେ ଯୋଗଫଳ ଆମର -1 ଆସିଲା। -1 ହେଉଛି ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା। ତାହେଲେ ଆମେ ଦୁଇଟି ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ନେଇକି ଦେଖିନେବା ତ ସେଇ ସଂଖ୍ୟାଟାରେ ବି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ଆସୁଛି ନା ଆସୁନି। ତାହେଲେ 3 ଗୋଟେ ଧନାତ୍ମକ 4 ଗୋଟେ ଧନାତ୍ମକ ଦୁଇଟି ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ 7 ହେଲା। 7 ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା। ତାପରେ ଦେଖ ଆଉ ଗୋଟେ ନିୟମ କ'ଣ ଅଛି ନା ଦ୍ୱିତୀୟ ନିୟମ ହେଉଛି ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ। କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ ହେଉଛି ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟାରେ ଯଦି ତୁମେ ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ଯୋଗ କରିବ ଯୋଗଫଳ ଯାହା ହେବ ତାହେଲେ ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ପ୍ରଥମ ସ୍ଥାନକୁ ଆଣିବ ଏବଂ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଥାନକୁ ଆଣିକିନା ଯଦି ଯୋଗ କରିବ ଯୋଗଫଳ ମଧ୍ୟ ତାହା ହେବ। ଅର୍ଥ ସେହି ଦୁଇଟି କ୍ରମକୁ ଓଲଟାଇ ଦେବ ଓଲଟାଇକିନା ଯୋଗ କରିବ ଅର୍ଥ ପ୍ରଥମ ସ୍ଥାନରେ ଥିବା ସଂଖ୍ୟାକୁ ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଥାନରେ ଥିବା ସଂଖ୍ୟା ସହିତ ଯୋଗ କରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ କ'ଣ କରିବ ନା ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଥାନରେ ଥିବା ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ପ୍ରଥମ ସ୍ଥାନକୁ ନେଇ ଆସିବ ପ୍ରଥମ ସ୍ଥାନରେ ଥିବା ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଥାନକୁ ନେଇ ଆସିବ ତା'ର ଯୋଗଫଳ ଯଦି ସମାନ ଆସିବ ତାହା ହେଉଛି କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ ପାଳନ କଲା। ତ ଯେକୌଣସି ଦୁଇଟି ଧନାତ୍ମକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନିଅ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟାଟି ସହିତ ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ମିଶାଅ ଏବଂ ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟା ସହିତ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟାକୁ ମିଶାଅ ଉଭୟ ଯୋଗଫଳ ସମାନ ହେଲା କି ଦେଖ। ତ ଆମେ ଦୁଇଟି ଧନାତ୍ମକ ଗୋଟେ ହେଲା 4 ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା 5। ତ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟାଟି ହେଉଛି 4 ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟାଟି ହେଉଛି 5 ତାକୁ ଆମେ ଯୋଗ କଲେ ଯୋଗଫଳ ହେଲା 9। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟା ହେଲା 5 ଯେଉଁ ଥିଲା ତାକୁ ଆମେ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟା ସହିତ ମିଶାଇବା କାହାକୁ 4 ସହିତ ମିଶାଇବା ତା'ର ଯୋଗଫଳ କେତେ ହେଲା 9। ତ ଉଭୟ ଯୋଗଫଳ ସମାନ ହେଲା କି ହଁ ସମାନ ହେଲା। ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ତାହେଲେ ଇଏ କ'ଣ ହେଲା ଇଏ କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ ପାଳନ କଲା। କିନ୍ତୁ ଆମେ ଦୁଇଟି ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ଦେଖିଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଗୋଟିଏ ଧନାତ୍ମକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନେବା ଆଉ ଗୋଟିଏ ଋଣାତ୍ମକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନେଇ ସେଇଭଳି କରିବା। ତାହେଲେ ଗୋଟେ ଧନାତ୍ମକ କିଏ ନା 2 ହେଉଛି ଗୋଟେ ଧନାତ୍ମକ ଆଉ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାଟି କିଏ -3। ତାହେଲେ ଦୁଇଟି ଅସମାନ ଚିହ୍ନ ଆଗେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଏଇ ଦୁଇଟିକୁ ଯୋଗ କରିଦେବା ତାହେଲେ ଯୋଗଫଳ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଅସମାନ ଚିହ୍ନର ଯୋଗଫଳ କ'ଣ କରିବା ନା ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟାର ସାନ ସଂଖ୍ୟାକୁ ବିୟୋଗ କରିବା। ଏଠି ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟା 3 ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟା ସାନ ସଂଖ୍ୟା 2କୁ ବିୟୋଗ କଲେ 1 ହେଲା। ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟାର ଯେଉଁ ଚିହ୍ନ ସେଇ ଚିହ୍ନ ରହିବ ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟା ଋଣାତ୍ମକ ଚିହ୍ନ ଥିଲା ଏଠି ଋଣାତ୍ମକ ଚିହ୍ନ ରହିଲା। ତାପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ ଯେଉଁ ଧନାତ୍ମକ ଋଣାତ୍ମକ ଥିଲା ଏଇଟାକୁ ଆମେ ଓଲଟେଇକି ଯୋଗ କରିବା ଅର୍ଥ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ପ୍ରଥମେ ଆଣିବା ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ଦ୍ୱିତୀୟରେ ଯୋଗ କରିବା। ତାହେଲେ ଆମେ ଯୋଗ କରିବା -3 +2 ସେହିପରି ଭାବରେ ଯୋଗ କରିବା ଅର୍ଥ ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟାର ସାନ ସଂଖ୍ୟାକୁ ବିୟୋଗ କରିବା ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟା 3 3-2 ବିୟୋଗ କଲେ 1 ହେଲା। ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟାର ଯେଉଁ ଚିହ୍ନ ସେଇ ଚିହ୍ନ ରହିଲା ଅର୍ଥ ମାଇନସ୍। ତାହେଲେ ଦେଖ ଆମେ ଯଦି ଗୋଟିଏ ଧନାତ୍ମକ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାକୁ ନେଇକିନା ଯୋଗ କଲେ ଯୋଗଫଳ ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିଲେ ନା ସେଇଭଳି କଲେ ତାକୁ ପୁଣି ଓଲଟେଇକି ଯୋଗ କଲେ ଯୋଗଫଳ ମଧ୍ୟ ସମାନ ହେଲା। କ'ଣ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରୁଛ ନା ଯୋଗଫଳ ସମାନ ହେଲା ଅର୍ଥ ଏହା କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ ପାଳନ କଲା ଅର୍ଥ ତାକୁ ଓଲଟାଇ ଯୋଗ କଲେ ମଧ୍ୟ ସେଇ ଯୋଗଫଳ ଆସିଲା। ତାପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଧନାତ୍ମକ ସହିତ କରିଥିଲେ ଗୋଟେ ଋଣାତ୍ମକ ଆଉ ଧନାତ୍ମକ ସହିତ କଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଋଣାତ୍ମକ ଆଉ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ନେଇ କରିବା। ତାହେଲେ ଦୁଇଟି ଋଣାତ୍ମକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନେବା ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟା ହେଲା -3 ସହିତ ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟା ଋଣାତ୍ମକ କିଏ -4କୁ ଯୋଗଫଳ କେତେ ହେଲା ଲେଖିବା। ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଦୁଇଟି ସମାନ ସଂଖ୍ୟା ଯୋଗ କଲେ କ'ଣ ହେବ ଦୁଇଟି ସମାନ ଚିହ୍ନ ଥିବା ସଂଖ୍ୟାକୁ ଆମେ ଯୋଗ କଲେ
संख्या दुईटर जोगफल हो जो चिन्ह थी से चिन्ह रोक सामान चिन्ह है तीन रे माइनस चिन्ह चार भी माइनस चिन्ह सामान चिन्ह तेल चार तीन हो सत माइनस रही माइनस चिन्ह रहा आम कौन करवा दुईट ऋणात्मक संख्या को ओल्टे जोग करा अर्थ क्रम को तार चेज करके जोग करा तो प्रथम आसो माइनस चार कारण प्रथम द्वितीय संख्याटी आसपर प्रथम संख्याटी द्वितीय स्थान को जीव अर्थ माइनस तीन तेल माइनस चार मिशाण माइनस तीन यह दुईट सामान चिन्ह अच्छी तेणु संख्या दुईट जोग करदे चार तीन हम सात से ही चिन्ह से अर्थ माइनस रहा आम उपरेनोटी कमर कौन पाइले ना आम पाइले जे कौन पाइले ना दुईट पूर्ण संख्या को जेकोसी क्रम जोग कले जोगफल सामान हुए अर्थ दुईट पूर्ण संख्या को प्रथम सहित द्वितीय करोग करवा द्वितीय सहित प्रथम कर जोग कले से ही नियम हम अर्थ क्रम विनिमय नियम पालन करोगफल सामान हम ताले प्रथम संख्या सहित द्वितीय संख्या जहाँ मिसेबार जोगफल जहाँ हम द्वितीय सहित प्रथम संख्या जोगफल सामान हम यह हूँ क्रम विनिमय नियम ताले कहिला देखी पूर्ण संख्या मध्य वियोग प्रक्रिया क्रम विनिमय नियम पालन करे कि वर्तमान आम कौन देखा पूर्ण संख्या दुईट वियोग प्रक्रिया देखा ताले गोटे पूर्ण संख्या है पाँच आ गोटे पूर्ण संख्या हूँ दुई तो पाँच दुईर वियोगफल केन है प्रथम स्थान किए अच्छी पाँच अच्छी बर्तमान प्रथम स्थान संख्याटी द्वितीय स्थान को नहीं जावा द्वितीय स्थान संख्याटी को प्रथम स्थान को आने अर्थ दुई को प्रथम स्थान को आने पाँच को द्वितीय स्थान को ने तो दुई रु पाँच गले के हम ये देख बड़ संख्या किए अच्छी कहना दुई रे प्लस चिन्ह अच्छी पाँच माइनस चिन्ह अच्छी तेनाली वियोग कले कौन हम ना देख असमान चिन्ह को आम कौन करवा जो मैंने वियोगफल करदे अर्थ पाँच रु दुई को वियोग करवा बड़ संख्या किए अच्छी पाँच अच्छी तेनाली पाँच रु दुई को वियोग कले हम तीन पाँच जो चिन्ह रही चिन्ह रहा अर्थ माइनस चिन्ह रहा तेना माइनस तीन हम तेना देख दुईट दुईट संख्या कौन है असमान है अर्थ प्रथम संख्यार माइनस तीन थिला द्वितीय संख्यार माइनस तीन है अर्थ प्रथम धनात्मक थिला द्वितीय ऋणात्मक है तेणु यह पूर्ण संख्या मध्य वियोग प्रक्रिया क्रम विनिमय नियम पालन करे ना वर्तमान आम तृतीय नियम सहयोगी नियम पढ़ा तेल सहयोगी नियम कहले कौन बुझा ना आम जब तीन टा संख्या को जोग करवा तीन टा पूर्ण संख्या जोग करवा प्रथम संख्या मिशाण द्वितीय संख्या को जदि आम तृतीय संख्या सहित जोग करवा तेल जोगफल जहाँ हम ताकूदी आम प्रथम संख्या को से भाई रखिदे द्वितीय तृतीय संख्या को जोग करना से जोगफल को प्रथम संख्यार जोग कले जोगफल सामान हम अर्थ तीन टा संख्या को प्रथम और द्वितीय संख्या को फास्ट जोग करदे जोगफल सहित तृतीय संख्या को जोग कर लिखा तापर कौन करा ना से तीन टा संख्यार द्वितीय तृतीय को जोग करदे से जोगफल को प्रथम सहित जोग कर लिखा तहार जोगफल सामान हम सहीटा को आम सहयोगी नियम कह ये यार उदाहरण देखिए देख प्रथम हूँ माइन प्लस टू दे प्रथम संख्या द्वितीय संख्या हूँ माइनस तीन तृतीय संख्या हूँ प्लस छठी कौन कराई ना प्रथम और द्वितीय संख्या को जोग कर दिखाई तेल प्रथम द्वितीय संख्या जोग कले कौन हम ये असमान चिन्ह अच्छी असमान चिन्हर जोगफल कौन हम ना बड़ संख्यार सान संख्या वियोग हम बड़ संख्या हूँ ये तीन तीन रु दुई वियोग हेल्ले एक तीन रे जो चिन्ह से ही चिन्ह रही अर्थ ऋणात्मक माइनस वन रहा तेल प्रथम दुईट संख्यार जोगफल आम कौन करवा बर्तमान तृतीय संख्याटी को जोग करवा तृतीय संख्या किए अच्छी प्लस छ अच्छी तेना माइनस वन प्लस छते हम ना दुईट असमान चिन्हर जोगफल बड़ संख्यार सान संख्या वियोग करवा छु एक को वियोग कले के हम पाँच बड़ संख्यार जो चिन्ह से ही चिन्ह रही अर्थ प्लस पाँच रहा तो बर्तमान आम कौन करवा ना प्रथम संख्याटी को रखा द्वितीय और तृतीय संख्याटी को जोग करदे तेल द्वितीय संख्या अच्छी माइनस तीन तृतीय संख्या अच्छी प्लस छ असमान चिन्ह अच्छी यार जोगफल कौन हम बड़ संख्यार सान संख्या वियोग हम बड़ संख्या छ छु तीन गले के हम तीन हम आ बड़ संख्यार कौ चिन्ह प्लस चिन्ह अच्छी तेणु प्लस चिन्ह रहा अर्थ प्लस तीन रहा तेल प्रथम संख्या प्लस दुई आ द्वितीय तृतीय संख्यार जोगफल हूँ प्लस तीन ये दुईटी को आम जोग करदे के प्लस दुई प्लस तीन हम प्लस पाँच सामान चिन्ह थोड़ा संख्यार जोगफल कौन हुए ना से ही चिन्ह रही संख्या दुईट जोग हो तीन दुई पाँच है प्रथम संख्यार प्रथम जो आम जोग करते ये प्लस पाँच आसाला द्वितीय जोपरी क्रम जो एप मैंने प्रथम द्वितीय तृतीय जोग कर प्रथम सहित जोग कले तार जोगफल प्लस पाँच आसला अर्थ आम देखिले तीनोटी संख्या मध्य प्रथम द्वितीय जोगफल को तृतीय सहित जोग कले जो जोगफल मिले जो फल मिले प्रथम को द्वितीय तृतीय जोगफल सहित जोग कले फल मिल अर्थात जोग प्रक्रियाटी सहयोगी नियम पालन कै बर्तमान आम देखा
एक एक पूर्ण संख्या सहित मतलब शून को जोग करवा तुम्हें मन रखता जेकोसी पूर्ण संख्या सहित जब आम शून को जोग करवा जोगफल से ही पूर्ण संख्या हम यह नियम यह जोगात्मक अभेद नियम जोगात्मक अभेद नियम आम क्या कह शून सहित जेकोसी पूर्ण संख्या को जोग कले जोगफल से ही पूर्ण संख्या हुए अर्थ अन्य कौनसी संख्या आसे ना से ही संख्या आसे से अभेद नियम जोटा कि आम अलग करपर से ही संख्या ही आसीब तो वर्तमान ये देख है गोटे पूर्ण संख्या होची पाँच पाँच आम शून को जोग करवा कौन हम से पूर्ण संख्या आसीब अर्थ प्लस पाँच आसीब यहाँ है संख्यारेखा संख्यारेखा आम शून को शून रु सूचित करने को बिंदु को प्लस पाँच पाखक गले प्लस पाँच आम डाहाण को जी कारण जोग हो कौन जोग होून जोग होून जोग होर्थ आम आउ डाहाण को जी पड़बन प्लस पाँच शून जोग कला बेले प्रथम संख्यारेखा प्लस पाँच सूचक बिंदु बिंदु जीवाक पड़ो संख्यारेखार प्लस पाँच सूचक बिंदु को आम गले शून मिसा जी अर्थ आग को डाहाण को जीवा ना तेणु पाँच शून जोग कले जोगफल से ही पाँच हम अर्थ पाँच मिसाण शून हम प्लस पाँच से हीपरी यदि शून आम प्लस पाँच को जोग करवा जोगफल से प्लस पाँच हम अर्थ शून जेकोसी पूर्ण संख्या को जोग कर कि पूर्ण संख्यार शून को जोग कर जोगफल सब बड़े से पूर्ण संख्या ही हम यह तार अभेद नियम एणु प्लस पाँच मिसाण शून जहाँ शून मिसाण प्लस पाँच से अर्थ प्लस पाँच ही हम अर्थात पूर्ण संख्यार जोग प्रक्रिया अभेद नियम पालन करे अर्थात जेकोसी पूर्ण संख्या सह यदि शून जोग करवा शून सहित जेकोसी पूर्ण संख्या जोग कले जोगफल से ही पूर्ण संख्या हम तेणु पूर्ण संख्या मिसाण शून सामान शून से ही पूर्ण संख्या सामान कौन हम से ही पूर्ण संख्या हम तो बर्तमान आम दुईट विपरीत संख्यार जोगफल देखा देख दुईट विपरीत संख्यार जोगफल सब शून आसे विपरीत मान जदि मन को देख प्लस फोर दे प्लस विपरीत माइनस फोर से र अर्थ प्लस फोर माइनस फोर के शून हम सेपरी माइनस सेवेन प्लस सेवेन के शून हम प्लस एट माइनस एट के शून हम तो युड़ कौन दुईट विपरीत संख्यार जोगफल सब शून होता है तो उपरोक्त तीनोटी जोगफल कौन लक्ष्य कल ना दुईट विपरीत संख्यार जोगफल शून हुए यह जोग प्रक्रिया विलोम नियम कहती जोगात्मक विलोमी कहती जोगात्मक विलोमी अर्थ हो शून हम दुईट विपरीत संख्यार जोगफल सब शून हुए तो जोग प्रक्रिया विलोमी अर्थ जेकोसी पूर्ण संख्या सहित तार विपरीत संख्या जोग कले जोगफल सब शून हुए यह जोग प्रक्रिया विलोम नियम कहुए तेल शून हम यह आम जोग प्रक्रिया विलोम नियम कहिबा वर्तमान आम पूर्ण संख्यार परम मान पढ़ा परम मान कह कौन बुझ ना परिमाण सूचक मान को परम मान यार चिन्ह होटा तो परिमाण के अर्थ मनकर जेकोसी गोटे संख्या हो धनात्मक हो कि ऋणात्मक हो सही संख्यार संख्याटी सब आसव चिन्हटी उठिजी जदि मनकर प्लस तीन थी तीन रान से तीन ही हम यदि माइनस तीन रान हम तेज़े माइनस तीन रान तीन हम यही चिन्ह दुईटी उठिजी तार परिमाण सूचक मान के यार परिमाण के किंतु चिन्ह हेले प्लस हो माइनस तेनाली आम कौन करवा तीन तीन तार परिमाण सूचक मान अर्थ परम मान किपर यह है बर्तमान आम देखा देख संख्यारेखा शून सूचक बिंदु ठार् आम प्लस तीन सूचक बिंदु को जीवाक एकक दूरता जावाक हम तीन एकक डाहाण को पुणी जावाक हम डाहाण को गले आम जाना प्लस तीन अर्थ तीन एकक से भावना शून सूचक बिंदु ठार् माइनस तीन सूचक बिंदु को जीवाक केतेक दूरता अतिक्रम करिया को हम ना तीन एकक किंतु यह हम बामक तीन एकक अवश्य प्लस तीन सूचाए जे यह शून ठारु तीन एकक डाहाण रे अच्छी एवं माइनस तीन सूचाए जे यह शून ठारु तीन एकक बामक अच्छी तेणु एठारे प्लस चिन्ह पई डाहाण चिन्ह डाहाण दिग सूचक एवं माइनस चिन्ह पई बाम दिगर सूचक व्यवहार हुए किंतु उभय संख्या प्लस तीन आ माइनस तीन साधारण गुण कौन हो ना प्रत्येक शून ठारु तीन एकक दूर रे अच्छा तेणु यार गुण सामान है अर्थ तीन एकक दूर से अच्छा कितु केवल प्लस जानवाप डाहाण को जीवाक पड़ो माइनस जानवाप बाम को जीवाक पड़ एणु आम देखिले प्लस तीन माइनस तीन प्रत्येक संख्या तीन सह संपृक्त तीन सहित सामान संपृक्त मैंने सहित अच्छा तेणु तीन आ प्लस तीन और माइनस तीन प्रत्येक परम मान बोली कहुए
3 को प्लस 3 आ माइनस 3 रा परम मान बोली कहा जाए कारण यार गुण समान या 0 ठारु प्लस 3 3 एकक दूरतार अछि 0 ठारु माइनस 3 3 एकक दूरतार अछि तेनु एहा को आमे कोन कहिबा प्लस 3 माइनस 3 परम मान 3 एकक बोली आमे कहिबा बा 3 हबो तेणु प्लस 3 परम मान को माइनस 3 सॉरी माइनस 3 परम मान को माइनस 3 एपरि रूपे लिखा जाए एटा होची परम मान रो चिन्ह माइनस 3 परम मान 3 हबो सेई परि प्लस 3 परम मान को प्लस 3 परम मान समान 3 हबो तेणु परम मान रो अर्थ होची परिमाण सूचक मान 0 रो परम मान होची 0 कारण आमे आगुर जानि छथि 0 समान माइनस 0 सहित समान एणु 0 रो परम मान समान माइनस 0 परम मान समान 0 सेइ पर हबर देखो 3 रो परम मान 3 प्लस 2 रो परम मान 2 माइनस 2 रो परम मान 2 माइनस 15 रो परम मान 15 प्लस 15 रो परम मान 15 एपरि होची तार परम मान त देखो इठी माइनस 12 रो परम मान केते हबो माइनस 12 रो परम मान 12 हबो प्लस 6 रो परम मान केते हबो 6 हबो माइनस 1394 रो परम मान केते हबो 1394 प्लस 1579 रो परम मान केते हबो ना 1579 हबो तनो एहार परम मान केते हबो चिन्ह उठि जिवो संख्या सेइ बर रहइबो कारण एहा एहा होछ तार गुण अर्थात माइनस 12 हबो 12 प्लस 6 रो हबो 6 माइनस 1394 हबो 1394 प्लस 1579 रो हबो 1579 एहा बतार परम मान त वर्तमान आमे देखिबा संख्या रेखा व्यवहार न करी पूर्ण संख्या मानकर योग वियोग प्रक्रिया किपदि संपादन हबा वर्तमान देखिबा देखो पूर्ण संख्यार योग त समय यहा को विश्लेषण उपाय रे मध्य विश्लेषण उपाय रे करि परिबो ता सते आमे पूर्व रु जे परि पढिथिले जे परि दुईटी समान चिन्ह थिबा पूर्ण संख्यार योगफल सेही चिन्ह रहइबो संख्या दुईटार योगफल होइ जिवो आ असमान चिन्ह थिबा दुईटी पूर्ण संख्यार योगफल कण हबो ना बडो संख्यार सान संख्या को वियोग करिबा बडो संख्यार जो चिन्ह हबो सेही चिन्ह रहिबो वर्तमान आमे संख्या रेखा सहायता रे नै पूर्ण संख्यार योग वियोग संपादन करथिले वर्तमान कोन करिबा ना संख्या रेखा बिना पूर्ण संख्या मानकर योग वियोग किपरि हबो ताहा देखिबा त संख्यार विश्लेषण सहायता रे योग प्रक्रिया विश्लेषण कोन ना गोटे संख्या को माने सेही संख्या टे को गोटे संख्या पूर्ण संख्या से पूर्ण संख्या टे को एमिति दुईटी पूर्ण संख्या रे लेखिबो तार योगफल सेही संख्या टी आस्तुबो जेपरि देखो देखो 5 5 को हम तमे एपरि भाबरे दुईटी संख्या रे योगफल करिवो से संख्या दुईटर योगफल से 5 ही आस्तुबो त एही प्रक्रिया लागि प्रथमे गोटिए संख्या रो विश्लेषण प्रक्रिया सहित परिचित हेबा गोटे संख्या को विश्लेषण करिबा अर्थ एहा को दुईटी बा अधिक संख्या रो योगफल रुके प्रकाश करिबा जेपरि 5 प्लस 5 एहा को दुईटी पूर्ण संख्या रो योगफल रूपे प्रकाश करिबा कोनना 4 गोटे प्लस 1 गोटे 4 मिसान 1 5 हबो सेई परि आउ को संख्या मिसले में 5 पाइबा ना प्लस 3 प्लस 2 मिसेले 5 हबो प्लस 2 मिसान प्लस 3 मिसेले 5 हबो प्लस 1 प्लस 4 मिसेले मध्य 5 हबो त एही परि भाबरे तमे एहा को विश्लेषण करी परिबो तापर देखो एहा होची 5 रो विश्लेषण विभिन्न विश्लेषण अर्थात 5 को जेते प्रकार दुईटी धनात्मक संख्या रो समष्टि रूपे लेखि होबा संभव ताहा करा जाय छी 8 को मध्य विभिन्न प्रकार दुईटी धनात्मक राशि रो समष्टि रूपे लेखि होबो केपरि ए देखो प्लस 8 8 को किपरि लेखिबा ना प्लस 1 एठी प्लस 7 एपरि लेखि होबो एठी 8 को लेखि होबो प्लस 2 प्लस 6 लेखि होबो 8 को मध्य लेखि होबो प्लस 3 प्लस 5 8 को मध्य लेखि होबो प्लस 4 सहित प्लस 4 रो योगफल से 8 ही होबो ए गुडी कहउची 8 रो प्लस 8 रो विश्लेषण देखा आमे जानी परिबा जे 1 टंका खेती और 1 टंका खेती केते हबो ना मोट 2 टंका खेती हबो त अन्य कथा रे खेती हिसाब रे आमे माइनस चिन्ह व्यवहार करंती तले 1 टंका खेती मिसाण आउ 1 टंका खेती तले माइनस 1 टंका मिसाण माइनस 1 टंका केते टंका हला माइनस 2 टंका हे परि 2 टंका खेती सहित आउ 1 टंका खेती हले अर्थ माइनस 2 टंका कान खेती हला माइनस मिसाण आउ माइनस 1 टंका खेती केते हला ना माइनस 3 टंका खेती तले अर्थात माइनस 2 मिसाण माइनस 1 हबो माइनस 3 एथिरो आमे जानी जे 3 को हमें किपर लिखि परबा ना माइनस 2 प्लस माइनस 1 माइनस 1 प्लस माइनस 2 सेही परि प्लस माइनस 5 हबो प्लस माइनस 4 प्लस माइनस 1 सेही परि माइनस 5 हबो माइनस 3 प्लस माइनस 2 कारण 3 टका खेती 2 टका खेती सेही परि माइनस 2
प्लस माइनस थ्री माइनस वन प्लस माइनस फोर यहीपर भाव में आम पाँच माइनस पाँच को लिखिपर कहना धनात्मक संख्या आम जेपर लिखते चार मिशाण एक तीन मिशाण दुई दुई मिशाण तीन एक मिशाण चारिपर ये केवल चिन्ह बदली जाइए चार मिशाण एक ये केवल ऋणात्मक चिन्ह अच्छी तीन मिशाण दुई ये केवल ऋणात्मक चिन्ह अच्छी दुई मिशाण तीन ये केवल ऋणात्मक चिन्ह अच्छी तो यहीपर भाव में आम लिखिपर यह माइनस पाँच विश्लेषण आम यहाँ पूर्व पढ़ते पाँच विश्लेषण बर्तमान आम पूर्ण संख्यार विश्लेषण साहय कर देख उदाहरण एक देला माइनस तीन प्लस प्लस पाँच यहाँ आम विश्लेषण करवा देख आम ये क्या को संख्याटा को विश्लेषण करवा ना जो संख्याटीर परम मान दुईट संख्यार तुम परम मान बाहर करदब परम मानने जो संख्याटी अधिक हम से ही संख्याटीर विश्लेषण हम ये माइनस तीन माइनस तीन परमाण केते तीन कारण चिन्ह उठीज संख्याटी रहा प्लस पाँच परमाण केते हम चिन्ह उठीज पाँच संख्याटी रन पाँच भितर बड़ किए पाँच बड़ तेणु पाँच विश्लेषण हम प्लस पाँच विश्लेषण कौन प्लस पाँच अर्थात दुई मिशाण तीन हो पार तो ये तीन मिशाण दुई है देख तुम देख ये तीन अच्छी ना तुम से हीपरी भाव में तीन गोटे नब कहीं नब ये देख बर्तमान ये माइनस तीन प्लस पाँच तमें कह विश्लेषण कले पाँच विश्लेषण कले कौन है माइनस तीन सरी प्लस तीन आ प्लस दुई कहना प्लस पाँच तेणु तार विश्लेषण हम दुईट संख्यार जोगफल से ही प्लस पाँच होता प्लस तीन आ प्लस दुई तापर देख ये प्लस तीन आ प्लस माइनस तीन कटिज कहीं कटिज कारण यह हूँ विपरीत संख्या अर्थ जोगात्मक विलोमी जगात्मक विलोम आम पढ़ी या पूर्व गोटे पूर्ण संख्यार जदि तार विपरीत संख्या सहित आम जोग करदे जोगफल शून हम ये पूर्ण संख्या किए तीन अर्थ माइनस तीन माइनस तीन विपरीत संख्या किए माइनस र्लस तीन रन तेल यहाँ आम कौन कह जोगात्मक विलोमी बोली कह जोगक्रियार विलोमी तेनाली दुईट कटिगले कौन हो शून हो मिसीगले शून हो तेनाली कौन रहा प्लस दुई रहा तेनाली शून मिशाण दुई कौन हो पूर्ण संख्या हम कारण आम यहाँ पूर्व पढ़ते जोगात्मक अभेद पढ़ते जेकोसी पूर्ण संख्या सहित जदि आम शून को जोग करवा जोगफल से ही पूर्ण संख्या हम देख ये पाँच को तीन आ प्लस प्लस दुईर रूप नि अर्थ विश्लेषण कर विपरीत संख्या माइनस तीन प्लस दुईर जोगफल शून हेतु यह कौन है जोगात्मक विलोमी है अभेद नियम अनुसार शून आ प्लस दुई मिसला कौन हम दुई हम कारण शून सहित जेको पूर्ण संख्या मिसले से पूर्ण संख्या हम अवश्य आम यहीपर भाव में भी लिखिपारी था किपर ना आगे प्लस पाँच लिखिथे तापर माइनस तीन लिखिथे ये प्लस चिन्ह ये माइनस तीन लिखिथे यहीपर लिखाई था यू क्रम विनिमय क्रम विनिमय भाव में लिखाई था माइनस तीन प्लस पाँच ये प्लस पाँच आगे रही था द्वितीय माइनस तीन ये माइनस प्लस ये था कौन गुण नहीं माइनस ये था अर्थ पाँच माइनस तीन तेल पाँच तीन गल के हम दुई यहीपर भाव में भी लिखे पारितापर देख उदाहरण दुई देख जाछ कि देख गोटे धनात्मक और गोटे ऋणात्मक संख्या को जोग कला बेले के संख्याटी विश्लेषण करा यह जानापी दुईट जाकर परम मान निर्णय करो संख्यार परम मान अधिक सेटर विश्लेषण हो तो वर्तमान आम उदाहरण दुई देखा उदाहरण दुई में दे माइनस आठ प्लस प्लस छ तो वर्तमान आम क्या विश्लेषण करवा ना दुईट संख्यार परमाण नहीं जा माइनस आठ रमाण के आठ हम चिन्ह उठीज संख्याटी से भाई रही है सेपर प्लस छर परमाण के हम छह चिन्ह उठीज संख्याटी रही है तेल आठ छः मध्य बड़ किए आठ बड़ तेणु आठ रिश्लेषण होठ रिश्लेषण आम को संख्या नहीं करई आ छः को नहीं कर कारण ये देख प्लस अच्छी माइनस छः अच्छी छः छः रहा कौन होगात्मक विलोमी हो तो दुईट विपरीत संख्यार जोगफल कौन हो सब शून हुए आम पढ़ते जोगात्मक विलोमी तेणु ये देख माइनस सिक्स प्लस सिक्स ये कौन हो शून हो गला प्लस माइनस दुई से रहा माइनस दुई प्लस जीरो कौन हम ना जोगात्मक अभेद नियम अर्थ जेकोसी पूर्ण संख्यार शून जोग हेल्ले जोगफल से पूर्ण संख्या हम अर्थ माइनस दुई हम लक्ष्य कर जो उदाहरण एक पाँच विश्लेषण कर मात्र प्लस दुई रे माइनस आठ रिश्लेषण करागला प्रथम कराइल प्लस पाँच रि करागला माइनस आठ र तो देख ये संख्या विश्लेषण साहय आम जोग कले बर्तमान वियोग प्रक्रिया देखने गोटे संख्या को वियोग करवा अर्थ आम जानते वियोग करवा अर्थ यार जोगात्मक विलोमी और यार विपरीत संख्या को जोग करवा जोगात्मक विलोमी मैंने से ही संख्याटर जोगात्मक विलोमी तार जोगात्मक विलोमी अर्थ कौन तार विपरीत संख्या को आम जोग करवा जो चिन्ह थी वियोग चिन्ह अच्छी वियोगर विपरीत माइनस चिन्ह मानने प्लस रोग करवा जो संख्या सहित वियोग हो संख्याटर आम जोगात्मक विलोमी बाहर करवा अर्थ तार
ତାର ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା ବାହାର କରିବା। ପ୍ଲସ୍ ଥିଲେ ମାଇନସ୍ ହେବ, ମାଇନସ୍ ଥିଲେ ପ୍ଲସ୍ ହେବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଦୁଇଟି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟାକୁ ବିୟୋଗ କରିବା। ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟାଟା ହେଉଛି ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ, ତାହେଲେ ପ୍ଲସ୍ ପାଞ୍ଚ। ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟାଟା ହେଉଛି ମାଇନସ୍ ତିନି, ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ବିୟୋଗ କରିବା। ସେହିପରି ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟାଟା ହେଉଛି ମାଇନସ୍ ତିନି, ତାକୁ ଆମେ ବିୟୋଗ କରିବା କାହା ସହିତ ନା ପ୍ଲସ୍ ପାଞ୍ଚ ସହିତ ବିୟୋଗ କରିବା। ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ବିୟୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା ହେଉଛି ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା, ଏବଂ ଯେଉଁଟାକୁ ଆମେ ବିୟୋଗ କରୁଥିବା ତା'ର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ ଅର୍ଥ ତା'ର ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା। ଦେଖ ପ୍ଲସ୍ ପାଞ୍ଚ ରହିବ, ପ୍ଲସ୍ଟା ଏ ମାଇନସ୍ଟା କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଏଠି ପ୍ଲସ୍ ହେଇଗଲା। ଆଉ ମାଇନସ୍ ତିନିର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ ଅର୍ଥ ତା'ର ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା କିଏ, ପ୍ଲସ୍ ତିନି। ତ ସେହିପରି ଭାବରେ ମାଇନସ୍ ତିନି, ମାଇନସ୍ ତିନି ଏଠି ମାଇନସ୍ ଅଛି, ଏଠି କ'ଣ ହେଇଯିବ, ମାଇନସ୍ ତିନି ସେହିଭଳି ରହିବ, ମାଇନସ୍ଟା ଏଠି ପ୍ଲସ୍ ହେଇଯିବ। ଆଉ ପ୍ଲସ୍ ପାଞ୍ଚର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ ହେଉଛି ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ। ଏହିପରି ପ୍ରତ୍ୟେକ ବିୟୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟାକୁ ଏକ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ପରିଣତ କରିହେବ, ଏବଂ ବିୟୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟାକୁ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ପରିଣତ କରିବା ପରେ ତାପରେ ଯୋଗ ପ୍ରଣାଳୀରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ଆଗେ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା କରିଦେବା, ତାପରେ ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାଟାକୁ ଆମେ ବିୟୋଗ କରୁଥିବା ସେହି ସଂଖ୍ୟାଟା କ'ଣ କରିବ, ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା ଆଣିବା, ଅର୍ଥ ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ କରିବା। ତାପରେ ତାକୁ ଆମେ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସାହାଯ୍ୟରେ, କାରଣ ଆମେ ଯୋଗ କରୁଛନ୍ତି, ତାକୁ ଆମେ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସାହାଯ୍ୟରେ ସମ୍ପାଦନ କରିବା। ଦେଖ କିପରି ହେଲା, ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ ମାଇନସ୍ ପ୍ଲସ୍ ଥ୍ରୀ, ତ ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ ରହିଲା, ମାଇନସ୍ଟା ହେଇଗଲା ପ୍ଲସ୍ ହେଇଗଲା, ପ୍ଲସ୍ ଥ୍ରୀର ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା ମାଇନସ୍ ତିନି ରହିଲା। ତାପରେ ଦେଖ ଏଠି ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ ଆମେ ତିନିକୁ କ'ଣ କରିବା ନା ବିଶ୍ଲେଷଣ କରିଦେବା। ତିନିକୁ ବିଶ୍ଲେଷଣ କଲେ କ'ଣ ହେବ ନା ପ୍ଲସ୍ ୱାନ୍ ଏଠି ମାଇନସ୍ ଟୁ, ଏପରି କରିପାରିବ, ନହେଲେ ପାଞ୍ଚକୁ ତୁମେ ମଧ୍ୟ ବିଶ୍ଲେଷଣ କରିପାରିବ। ତିନି ଦୁଇ ଦୁଇ ମଧ୍ୟ ଏହିପରି କରିପାରିବ, ତିନି ଦୁଇ ହେଲା ତିନି ଦୁଇ ତିନି ତିନି କଟିଯିବ ଆଉ ଦୁଇ ରହିବ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଦେଖିବା ଏହିପରି ଭାବରେ କିପରି ହେବ। ଦେଖ ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ ଅଠି, ଏଠି ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ ଅଛି, ତାହେଲେ ଏଠି ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ରହିଲା। ତାପରେ ଦେଖ ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ ଅର୍ଥ ପାଞ୍ଚ ଟଙ୍କା ତୁମେ ଧାର କରିଛ ବା ତୁମ କ୍ଷତି ଅଛି, ପୁଣି ଏକ ଟଙ୍କା କ୍ଷତି ହେଲା, ତାହେଲେ ଏଇଟା କ'ଣ ହେବ, ଯୋଗ ହେଇଯିବ। ଏହିପରି ଭାବରେ ଯୋଗ କରିପାରିବ, ନହେଲେ ଆମେ ଏହା ପୂର୍ବରୁ ପଢ଼ିଲେ କିପରି ଯୋଗ ହେବ ନା ଦୁଇଟି ସମାନ ଚିହ୍ନର ଯୋଗଫଳ କ'ଣ ହୁଏ ନା ସେଇ ଚିହ୍ନ ରହିବ, ସଂଖ୍ୟା ଦୁଇଟି ଯୋଗ ହେଇଯିବ, ପାଞ୍ଚ ଏକ ଯୋଗ ହେଇଗଲା ଅର୍ଥ ପ୍ଲସ୍ ସିକ୍ସ ହେଲା। ସେହିପରି ଭାବରେ ଏଇ ଦୁଇଟିକୁ ମାଇନସ୍ ଦୁଇକୁ ମଧ୍ୟ ବିଶ୍ଲେଷଣ କରାଯାଇଛି, ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍, ତାହେଲେ ଏଠି ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ସହିତ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଯୋଗ କରାଯାଇଛି, ଅର୍ଥ ଦୁଇଟି ସମାନ ଚିହ୍ନର ଯୋଗଫଳ ସେଇ ଚିହ୍ନ ରହିବ, ସଂଖ୍ୟା ଦୁଇଟି ଯୋଗ ହେଇଯିବ, ଛଅ ଏକ ସାତ ହେଲା। ପୁଣି ମାଇନସ୍ ସେଭେନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଅଛି, ତେଣୁ ଏଇଠି ସମାନ ଚିହ୍ନ ଚିହ୍ନଟି ସମାନ ରହିଲା, ସଂଖ୍ୟା ଦୁଇଟି ଆମେ ଯୋଗ କରିଦେବା, ସାତ ଏକ ଆଠ ହେଇଗଲା, ତାହେଲେ ମାଇନସ୍ ଆଠ ହେଲା ଏହାର ଉତ୍ତର। ତାପରେ ଦେଖ ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଇଛି କେତେ ନା ମାଇନସ୍ ତିନି ମାଇନସ୍ ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ, ମାଇନସ୍ ତିନି ସେହିଭଳି ରହିବ, ବିୟୋଗଟାକୁ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଯୋଗ ହେଇଯିବ, ଯୋଗ ଚିହ୍ନ ହେଲା, ଏବଂ ପ୍ଲସ୍ ଫାଇଭ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ପ୍ଲସ୍ ଫାଇଭରେ ପରିଣତ ହେଇଯିବ, ଅର୍ଥ ତା'ର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମ ହେଇଯିବ, ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା ହେବ। ତାପରେ ଦେଖ ଆମେ ତାକୁ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା କରିବା, ମାଇନସ୍ ତିନି ପ୍ଲସ୍ ଫାଇଭକୁ ଆମେ ବିଶ୍ଲେଷଣ କଲେ ପ୍ଲସ୍ ତିନି ପ୍ଲସ୍ ଦୁଇରେ, ମାଇନସ୍ ତିନି ପ୍ଲସ୍ ତିନି କ'ଣ ହେଇଯିବ, କଟିଯିବ, ଜିରୋ ହେଇଯିବ, କାରଣ ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ ସବୁବେଳେ କ'ଣ ହୁଏ, ଜିରୋ ହୁଏ, ଅର୍ଥ ଏହା ହେଲା ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ, ଦୁଇଟି ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ ଶୂନ ହେବ। ତାପରେ ଏଇ ଶୂନ ସହିତ ଆମେ କାହାକୁ ଯୋଗ କରିବା, ପ୍ଲସ୍ ଦୁଇକୁ ଯୋଗ କରିବା, ତେଣୁ ଶୂନ ହେଲା, ଶୂନ ଆଉ ପ୍ଲସ୍ ଦୁଇ ଯୋଗଫଳ କ'ଣ ହେବ ନା ପ୍ଲସ୍ ଦୁଇ ହେବ, କାହିଁକି ନା ଏହା ହେଉଛି ଯୋଗାତ୍ମକ ଅଭେଦ, ଅର୍ଥ ଶୂନ ସହିତ ଯେକୌଣସି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟାକୁ ଯୋଗଫଳ ସେଇ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ହିଁ ହେବ। ତାପରେ ଦେଖ ଏଠି ଦେଇଛି ଜାଣିଛ କିରେ, ମାଇନସ୍ ତିନିର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ ହେଉଛି ପ୍ଲସ୍ ତିନିର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ ହେଉଛି ମାଇନସ୍ ତିନି, ଆଉ ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ ହେଉଛି ପ୍ଲସ୍ ପାଞ୍ଚ, ତାହେଲେ କୌଣସି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ଓ ତାହାର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ ସମଷ୍ଟି ହେବ ଶୂନ। ଆଉ ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ କିପରି ଜାଣିବ ନା ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ଦେଇଥାଉ, ତାହାର ପ୍ଲସ୍ ଦେଇଥାଉ କିମ୍ବା ମାଇନସ୍ ଦେଇଥାଉ, ତାହେଲେ ସେହି ସଂଖ୍ୟାଟିର ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା, ପ୍ଲସ୍ ତିନିର ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା ମାଇନସ୍ ତିନି ଏହାର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ, ମାଇନସ୍ ଟୁର ବିପରୀତ ସଂଖ୍ୟା ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ତାହାର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ, ଆଉ ଦୁଇଟି ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀର ଯୋଗଫଳ ସବୁବେଳେ କ'ଣ ହେବ ନା ଶୂନ ହେବ। ଯେକୌଣସି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ତାହାର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ ସମଷ୍ଟି ଶୂନ ହେବ, ଯେପରି ମାଇନସ୍ ତିନି ସହିତ ଯଦି ଆମେ ପ୍ଲସ୍ ତିନି ଯୋଗ କରିବା, ଅର୍ଥ ମାଇନସ୍ ତିନିର ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମୀ ପ୍ଲସ୍ ତିନି, ତାକୁ ଆମେ ଯୋଗ କଲେ ଯୋଗଫଳ ଶୂନ ହେବ, ଏହା ହେଉଛି ତା'ର ନିୟମ।